हेलो हाय गुड मॉर्निंग दोस्तों, सभी को मेरा नमस्कार। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ सब कुशल मंगल होंगे और मैं भी एकदम बढ़िया। भूमि ब्लॉग में आप सभी का स्वागत है। मैं फिर से आ गई हूँ एक नए दिन और नए ब्लॉग के साथ। तो आप लोगों को अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। और जो लोग मेरी वीडियो में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके ज़रूर बताइए कि आप लोगों को वीडियो कैसी लगी। तो दोस्तों, कल आप लोगों ने देखा होगा कि मैं जहाँ मेहंदी में गई थी, जनेऊ में मेहंदी लगाने, तो आज वहीं मैं जनेऊ में जा रही हूँ। भाभी के बेटे का जनेऊ है, तो आप लोगों को भी ले चलती हूँ। ये देखिए जनेऊ की ओर, चलिए मिलते हैं। हेलो दोस्तों, तो मैं जाने लगी हूँ। पहले मैं जा रही हूँ मोनू दी के घर, जिनको आपने मेरे ब्लॉग में पहले देखा हुआ है। तो अब मैं पहुँच गई हूँ, दिखाती हूँ आप लोगों को भी। ये देखिए मैं इनके घर पर पहुँच चुकी हूँ। ये देखिए इनके फ्लावर। अब ये आ गई हैं बाहर मैडम। हेलो दोस्तों, हम लोग जाने लग गए हैं और ये देखिए बच्चे यहाँ पे खेल रहे हैं। ये देखिए। हेलो गाइस, हेलो। सब्सक्राइब कर देना, ठीक है। और ये है मोनू दी, जिनके घर में आई थी। और ये भी रेडी हो गई हैं, लेकिन इन्हें रेडी होने में इतना टाइम लगाया। ये देखिए ज़्यादा टाइम नहीं लगाया, मैं तो सिंपल ही हुई हूँ। तो अब जाते हैं और दिखाते हैं आप लोगों को वहाँ पे क्या क्या हो रहा है। लाओ लाओ, हमारे भी थोड़ा हम ले जाते हैं। इसमें पूरा ही डाल दूँ, पूरा ही डाल देंगे। कोई बात नहीं, बाबू थोड़ा हमको भी दे दो। मेरा फेस थोड़ा थोड़ा सबका डाल दो। मेरे इसमें भी डाल दिया, इसमें डाल, इसमें डाल, थोड़ा उसका भारी हो गया ना।
खाना खाते हुए। टिफिन मिल रहा है। तो दोस्तों हम लोग आ गए हैं खाना वाना खा के। ये गिफ्ट है हम दोनों का। अब नंबर इनका है। अब हमारे वहाँ फिर इनका दिखाएंगे। चलिए फिर अब घर जाके मिलते हैं आप लोगों से। बाय। हेलो दोस्तों, तो हम लोग आ गए अभी वहाँ जनेऊ से। तो जनेऊ से आके पहले तो मैं अपनी मम्मी लोगों के वहाँ गई, क्योंकि वहीं जाना पड़ता है मुझे कहीं भी जाने के लिए, उज्जवल को मम्मी के पास छोड़ के। तो मैं आ गई थी। अब मैं अपने घर पे भी पहुँच चुकी हूँ फाइनली। बाहर बैठे थे अभी तक, थोड़ा सा सो गई थी, लेट गई थी क्योंकि बहुत ज़्यादा थक गई थी। और अभी उज्जवल खेल रहा है। उज्जवल के लिए जो मैं मेले से दिखाता, ये देखिए मेरे ट्रैक्टर। क्या कर रहे हो आप? इनको कैसे चला रहे हो? इसकी यहाँ पे लोहा लग के का तोड़ दिया था, तो यहाँ पे लोहा लग के चला लो। कौन लाया आपके लिए ये ट्रैक्टर? मम्मा। तो तोड़ा क्यों बेटा आपने? मैंने कब तोड़ा? किसने तोड़ा फिर? किसी ने नहीं। किसी ने तो तोड़ा। नहीं। तो ये लगाओ फिर, नहीं टूटा है तो। कोशिश करो लगाने की, करो। नहीं लग रहा। ट्रैक्टर लाई, इसका पीछे से ट्राली लगाने वाला पता नहीं कैसे तोड़ दिया उज्जवल ने। तो अब इसकी ट्राली नहीं लग रही है, तो उज्जवल लगाओ लगाओ करके जिद कर रहा है। अब ये पता नहीं फेविक्विक से भी चिपकेगा नहीं शायद ये, क्योंकि ना ये ना प्लास्टिक है, ये डेकचून है। और इसने इसका वो करने वाला भी लॉक भी ना फेंक दिया है कहीं पे। तो अभी ये इसमें लग नहीं रहा है, तो उज्जवल ऐसे ही खेलने में लगा है। तो चलते हैं अब अंदर की ओर और शाम के खाने पीने की कुछ करते हैं तैयारी। आज मैंने काजल लगाया हुआ था, इसलिए मेरी आंखें बहुत ज़्यादा काली हो गई हैं। काजल तो क्या, मैंने लाइनर लगाया था जो कि मैं बहुत कम यूज़ करती हूँ। तो मेरी आंखें बहुत काली काली हो गई हैं। मुँह भी नहीं धोया मैंने, टीका भी वैसा ही है। चलिए मुँह धो के शाम के खाने की तैयारी करते हैं, फिर मिलते हैं आपसे थोड़ी देर। हेलो दोस्तों, देखिए शाम हो चुकी है। तो अभी तक तो उज्जवल बाहर खेल कर रहा था, मैंने आप लोगों को दिखाया। तो उज्जवल को भूख लग गई थी, तो इसने बोला मम्मा मैगी खानी है, तो मैंने इसके लिए मैगी बनाई है। ये तो क्या खाओगे बेटा? ये मैगी खाऊंगा। गरम है, रुक जाओ मम्मा खिलाएगी। तो उज्जवल के लिए बनी है मैगी। उज्जवल को मैगी, मेरी मैगी मैं खाऊंगा कुछ। ओके। ये देखिए उज्जवल ने अपने ट्रैक्टर और ट्राली यहाँ पे लगा दिए हैं लाइन में। वो देखिए वो गिर जा रहा है ना, तो उसे बार बार सही कर रहा है। तो अब खाते हैं मैगी और इस ब्लॉग को यहीं पे एंड करते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए, कमेंट करके बताइए। और जो लोग मेरी वीडियो में नए हैं तो सब्सक्राइब भी कीजिए, जो लोग मेरी वीडियो में नए हैं। तब तक के लिए चलिए, नेक्स्ट वीडियो आने तक के लिए बाय बाय, गुड नाइट, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, टेक केयर दोस्तों।